8 फरवरी 2021। लेक्चर 38। टॉपिक इज लिमिट टॉलरेंस लिमिट टॉलरेंस एंड फिट लिमिट टॉलरेंस एंड फिट। सो दिस इज द टॉपिक रिलेटेड टू द मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन वेयर द कंपोनेंट्स आर मैन्युफैक्चर्ड। We are aware about the manufacturing line, different manufacturing systems. So, in mass production system, batch production system. So, with all the advancement in machine tool technology, it is not possible to achieve dimensional perfection. Okay, due to the following reasons. There are the some reason, so we cannot get the 100% accurate part in the industry. The reason are very simple, that is temperature changes, temperature changes. You know, the materials extraction and contraction means the expansion in dimension and contraction in dimension of the material due to the rise or fall in the temperature. Okay, so it is not possible to get the proper dimension of the material. Another is the tool wear. Tool wear means the tool through which you are using cutting. It is not every time accurate. Means time as time passes away, the capacity of cutting decreases of the tool. And next is deflection and vibration of machine tool and work. Deflection and vibration of machine tool and work. Someone is asking to join. Machine tool and work. Next is human error. This is very common. Any human can mistake in making the product. So the accurate, why the accurate dimension is not possible due to these following reasons. And even if the dimension is to be maintained within a very close degree of accuracy, lot of time will be consumed, resulting in increased cost of manufacturing, and even then there would still be small variation. So in mass production, where the work has to be done in a set competitive time, greater variation will result in. This fact is recognized and
Certain variations are allowed in the sizes of the machine elements or the parts. So the part which we want to manufacture is allowed with certain variations. So variations give the flexibility in the cost and the time also. And this system of manufacture in which the dimensions of a part lie within some specified limits leads to interchangeable manufacture. Interchangeable manufacture कंसेप्ट कहलाता है ये इंटरचेंजेबल मैन्युफैक्चर. सो इंटरचेंजेबल पार्ट मैन्युफैक्चर इज अ मेजर फीचर ऑफ मॉडर्न सीरियल एंड मास प्रोडक्शन. मॉडर्न इंटरचेंजेबल पार्ट मैन्युफैक्चर इज अ मेजर फीचर ऑफ modern serial and mass production. The term interchangeable manufacture implies that the parts which go into assembly may be selected at random from large number of parts. These parts which have been produced with all their dimensions within their specified limits need not be made in the same shop or even in the same company. So through this interchangeable concept, suppose nut and bolt assembly, if a nut is not fitting on a bolt, you will change another, you will pick another nut from a lot of nut kept around you in assembly line. So similarly, shaft and bearing, a bearing is not fitting in a shaft, so you can pick another bearing. In our daily life we have done this practice, interchangeable manufacture. Koi part hai, do part hai, male female joint hai, jaise fit nahi ho rahe hain to hum ek ki jagah dusra utha lete hain, dusra nahi fit hota hai teesra utha lete hain. To ye zaruri nahi hai ki wo dono ek hi jagah pe manufacture ho rahe hon. दोनों अलग अलग जगह पर भी मैन्युफैक्चर हो सकते हैं. तो टर्मिनोलॉजी फॉर लिमिट्स एंड फिट्स, टर्मिनोलॉजी फॉर लिमिट एंड फिट्स के लिए क्या टर्मिनोलॉजी है, फर्स्ट ऑफ ऑल इंटरचेंजेबल मैन्युफैक्चर इज पॉसिबल ओनली इफ द फॉलोइंग टू फैक्टर्स आर एस्टेब्लिश्ड. द टाइप ऑफ फिट विच इज रिक्वायर्ड बिटवीन द मेटिंग पार्ट्स, द टॉलरेंस which is to be allowed upon each dimensions. Terminology mein first hai shaft, shaft, shaft. The shaft term shaft refers not only to the diameter of a circular shaft but also to any external dimension on a component. The term shaft, refers not only
not only to the diameter of a circular shaft, but also to any external dimensions on a component. The shaft itself, you can say it's a male part, and shaft is like this. So external diameter, this is capital D, external diameter. Here you can mark as a line symbol, shaft. Okay. So the term shaft refers not only to the diameter of a circular shaft, but also to any external dimension on a component. So this sentence is more important: external dimension to a component, not only to the diameter of a shaft. Another term is hole. The term hole refers not only to the diameter of a circular hole, but also to any internal dimension on a component. So hole have the same definition as the shaft. Not only, suppose any hole not representing the shaft and hole assembly. So internal diameter is D. Internal diameter is D here. D. So not only to the representing the internal diameter, it also refers to any internal dimension of a component, like a bearing, we'll understand in shaft L hole assembly. Okay,
when an assembly is made of two parts, one is known as whole surface and another is known as one is known as male surface and another is known as female surface. The male surface is referred to as shaft and female surface referred to as hole. So असेंबली लाइन में दिस कॉन्सेप्ट इज वेरी इम्पॉर्टेंट. हमेशा कुछ पार्ट्स जो होते हैं ऊपर की तरफ होंगे, कुछ पार्ट्स अंदर की तरफ होंगे, असेंबली होएगी. जैसे नट है ना, स्क्रू है, नट है, बोल्ट है. तो हियर बोल्ट इज बिलो, नट इज अबव. सो नट bolt is moving inside the nut. Bolt is moving inside the nut, or you can say nut can also move outside surface on the bolt. So there is the assembly between the two mating parts. So when an assembly is made of two parts, one is known as male enveloped, इसको कहेंगे enveloped. Surface and another one as female enveloping surface. The male surface is referred to as shaft and female surface as whole. This concept is allowed in the this concept is in the production line, male and female joint. You know very common word, male female joints, sockets, switches. यहाँ lab में भी हम fitting shop में बनवाते हैं male female joint इस तरीके से. अब इस production line से related जो terminology और है, एक है basic size, basic size or nominal size is the standard size for the part and is the same for both hole and its shaft. This is the size which is obtained by calculation of strength of material or for strength. तो बेसिक साइज वो साइज है जो हमें कैलकुलेट करके मिलता है कि हमें इतने साइज का शाफ्ट या होल बनाना है. तो कैन राइट डाउन बेसिक साइज और नॉमिनल size
स्टैंडर्ड साइज फॉर द पार्ट एंड इज द सेम फॉर both soft and whole. This is the size. This is the size obtained by calculation of strength. स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल जो हम पढ़ते हैं आपको फर्स्ट यूनिट में हमने पढ़ाया था, उसमें यही करते हैं हम, साइज निकालते हैं किसी भी कंपोनेंट का उस कंसेप्ट लगा करके उसकी डायमेंशन कैलकुलेट करते हैं। ये हो गया बेसिक साइज जो हमें बनाना चाहिए था, लेकिन वो बनता तो है नहीं। बनता क्या है? एक्चुअल साइज, इज द डायमेंशन एज मेजर्ड ऑन अ एक्चुअल साइज इज द डायमेंशन एज मेजर्ड ऑन अ मैन्युफैक्चर्ड part as already noted the actual size will never be equal to the basic size and it is sufficient if it is within predetermined limit will never be equal to basic size and it is sufficient if it is within predetermined limit. Now, limits of size, these are the maximum and minimum permissible these are the maximum and minimum permissible sizes of the part. These are the maximum and minimum permissible sizes of the part. So,
maximum and minimum means, suppose for example, suppose 50 mm for 20 mm or 50 mm, anyway, can any dimension you can assume 50 mm. You can upper limit plus 50 point plus minus 0.05. तो इसका अपर लिमिट हो गया 50.05 और लोअर लिमिट हो गया 49.095. ये ठीक है भाई। सपोज कोई 50 mm डायमीटर का शाफ्ट आपको बनाना है, तो वो शाफ्ट बन करके जो आता है वो पर अपर लिमिट 0.05 देते हैं और लोअर लिमिट माइनस 0.05 देते हैं। तो 50.05 और 49.95 के बीच में ये एक्सेप्टेबल होगा। सही है या नहीं सही है? कोई बोलिए भाई। ठीक है। यस सर। तो साइजेस लिमिट ऑफ द साइज, इसमें हो गया मैक्सिमम लिमिट और मिनिमम लिमिट। मैक्सिमम लिमिट और मिनिमम लिमिट। मैक्सिमम लिमिट एंड मिनिमम लिमिट। सो मैक्सिमम लिमिट आर हाई लिमिट इज द मैक्सिमम साइज परमिटेड फॉर द पार्ट। मैक्सिमम लिमिट आर हाई लिमिट इज द मैक्सिमम साइज परमिटेड फॉर द पार्ट। जैसे यहाँ पे 50.05 है। मिनिमम लिमिट आर लो लिमिट इज द मिनिमम साइज परमिटेड फॉर द पार्ट 49.95। यहाँ पे इस तरीके से जो दिया हुआ है। टॉलरेंस, नेक्स्ट है टॉलरेंस। टॉलरेंस इज द डिफरेंस बिटवीन मैक्सिमम लिमिट ऑफ साइज एंड मिनिमम लिमिट ऑफ साइज। डिफरेंस बिटवीन मैक्सिमम लिमिट ऑफ साइज एंड साइज लिमिट ऑफ साइज एंड मिनिमम लिमिट ऑफ साइज।
उसके बाद है एलायंस, ALOWANC, एलायंस। एलायंस इज एन इंटेंशनल डिफरेंस, एलायंस इज एन इंटेंशनल डिफरेंस बिटवीन दी मैक्सिमम मटेरियल लिमिट्स ऑफ मेटिंग पार्ट्स फॉर शाफ्ट द मैक्सिमम मटेरियल लिमिट विल बी इट्स हाई लिमिट एंड फॉर होल इट विल बी इट्स लो लिमिट। सो राइट ड्रॉ अ फिगर So here in this figure you can see hole and shaft. The shaft have to fit inside the hole. The shaft has and shaft and hole both have low limit and high limit. So low limit and high limit difference, you know, is called tolerance. Tolerance, the difference between high and low limit is called tolerance. Here is also tolerance. Okay, here is also tolerance. So this is figure just to explain you means any from this low limit to high limit. If you imagine the product, okay, product 50.05 49.95, so अगर इसके बीच में कोई भी product तुमको बन के मिलता है, shaft का है मान लीजिए, इसके बीच में बन के मिलता है, तो ये अपर लिमिट हाई लिमिट हो गया 50.05 और लो लिमिट हो गया 49.05, दोनों के बीच में डिफरेंस कितना हो गया? दोनों के बीच में डिफरेंस कितना हो गया? 0.10 का हुआ ये डिफरेंस। अगर ये 50.05 हो और ये लो लिमिट हो 49.95, तो डिफरेंस कितना हुआ? ये 1 का 0.1 का होगा ना,
0.1 का तो यस सर डिफरेंस, तो 0.1 का डिफरेंस तो है, तो यानी 0.1 के डिफरेंस में कोई ये शाफ्ट हमारा प्रोडक्ट प्रोडक्ट बन करके रखा हुआ है। और सिमिलरली होल होल मान लीजिए कि इसी तरीके से होल भी है आपका 55.05 और 54.95 का है, इस तरीके से बन के रखा हुआ है होल। तो होल में भी जो टॉलरेंस है वो 0.01 का टॉलरेंस है, यहाँ पर भी 0.01 का टॉलरेंस है, क्योंकि हमने वही लिया है, यहाँ पर भी 50 प्लस माइनस 0.05, यहाँ लिया है 55 प्लस माइनस 0.05, तो टॉलरेंस यहाँ पे हो गया प्लस माइनस 0.05 हम कह सकते हैं अपर और लोअर मिला करके। तो अलायंस क्या हुआ, इन दोनों के बीच में जो बेसिकली इंटेंशनल डिफरेंस है ना, वो हो गया अलायंस, यानी अपर हाई लिमिट। हाई लिमिट किसकी हो गई, शाफ्ट, शाफ्ट के केस में हम क्या कह रहे हैं, हाई लिमिट कह रहे हैं, और होल के केस में क्या कह रहे हैं, लो लिमिट कह रहे हैं, वो हो गया अलायंस। अब आप उसका उल्टा सोच के देखिए, अगर अलायंस ना रखा जाए तो क्या हो सकता है, अलायंस अगर नहीं हो, अलायंस जीरो हो जाए तो क्या होगा, बताइए। आपका अपर लिमिट सर फिर इक्वल हो जाएगा लोअर लिमिट होल, यानी शाफ्ट का अपर लिमिट यानी होल के लोअर लिमिट से मिलेगा, यानी होल का लोअर लिमिट, होल का ये आ गया लोअर लिमिट हो गया, और ये अपर लिमिट हो गया, और शाफ्ट का ये हो गया अपर लिमिट, ठीक है शाफ्ट का। तो मान लीजिए शाफ्ट, आपने एक शाफ्ट उठाया अपर लिमिट का, ठीक, आपने एक होल उठाया लोअर लिमिट का, अब क्या ये दोनों फिट होएंगे, नो सर, नो सर, नहीं होएंगे फिट ना, तो प्रॉब्लम ये आएगी, ठीक है। तो अलायंस होना जरूरी है दोनों के बीच में, इसलिए दोनों की असेंबली करने के लिए, फॉर असेंबली, अलायंस को रखा जाता है, और उसी हिसाब से इन दोनों के बीच का फिट डिसाइड होता है। अलायंस बहुत ज्यादा होगा कि कम होगा कि मतलब एडजस्टेबल रहेगा, तो उसी हिसाब से हम इसका फिट डिसाइड करते हैं कि किस तरीके का हमारा फिट होगा, क्लियरेंस फिट होगा, इंटरफेरेंस फिट होगा, या ट्रांजिशन ट्रांजिशन फिट होगा, या इंटरफेरेंस फिट होगा। फिट फिट का मतलब इससे रिलेटेड है कि दोनों की फिटिंग कैसी बैठ रही है, फर्दर जो है लिमिट लगाने के बाद, है ना, टॉलरेंस लगाने के बाद, अलायंस सेट करने के बाद हमारी फिटिंग कैसी बैठ रही है। तो नेक्स्ट जो टॉपिक इसमें छोटा सा है ये वही है फिट फिट का। FITS फिट सर, अलाउंस ज्यादा हो जाएगा तो क्या होगा, अलाउंस ज्यादा हो जाएगा तब भी नहीं फिट होगा, अलाउंस ज्यादा हो जाएगा तो फिर तो दोनों मेट नहीं करेंगे, दोनों पार्ट लूज लूज फिट हो जाएगा, नहीं लूज हो जाएगा, दो पार्ट बनाएंगे मेटिंग पार्ट, मेल फीमेल ज्वाइंट बनाएंगे तो दोनों एक दूसरे में क्या होना चाहिए, फिट होना चाहिए ना, गैप ज्यादा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, अलायंस, हियर द टर्म यूजिंग लाइक अलायंस,
तो क्या हो जाएगा, इसमें फिट नहीं बैठेगा। अभी चलिए फिट पढ़ लीजिए पहले, उसके बाद आपको खुद ही समझ में आ जाएगा ना। द फिट बिटवीन द टू मेटिंग पार्ट्स इज द रिलेशनशिप एग्जिस्टिंग बिटवीन देम विद रिस्पेक्ट टू द अमाउंट ऑफ प्ले आर इंटरफियरेंस विच इज प्रेजेंट व्हेन दे आर असेंबल्ड टुगेदर। So the fit between two mating parts is the relationship existing between them with respect to the amount of play are interference which is present when they are assembled together. So according to fit may result either in movable joint or permanent joint. Movable joint और permanent joint का मतलब, जैसे ये अगर मान लीजिए bearing है, bearing है अगर, और इसमें ये shaft है इस तरीके, ये ऑयल से भरा हुआ है मान लीजिए, लुब्रिकेटिंग ऑयल है, तो ये इसमें रोटेट कर रहा है इस तरीके से, जर्नल बीयरिंग बाहर से चारों तरफ से ये फिक्स है और ये शाफ्ट इसमें रोटेट कर रहा है, ओके लाइक। तो अब या तो ये इस तरीके से फिट, ऐसा फिट हो कि रोटेट कर सके, अकॉर्डिंगली द फिट में रिजल्ट आइदर इन मूवेबल ज्वाइंट और परमानेंट ज्वाइंट। अ शाफ्ट रनिंग इन बुश कैन मूव इन रिलेशन टू फिट, इन रिलेशन टू इट, एंड सो फॉर्म अ मूविंग ज्वाइंट। ये मूविंग ज्वाइंट बना रहा है इस तरीके से, मूविंग ज्वाइंट। वेयर एज अ पुली माउंटेड ऑन अ शाफ्ट फॉर्म्स अ फिक्स्ड ज्वाइंट। पुली इस तरीके से शाफ्ट पर अगर माउंटेड है, ये कोई शाफ्ट है, शाफ्ट पे इस पे पुली माउंटेड है, पुली पुली क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है इस तरीके से, ठीक है। तो ये अगर ये शाफ्ट है, ठीक है, ये पुली है, इन दोनों के बीच में अगर, इनके बीच में अगर फिक्स ज्वाइंट नहीं होगा तो क्या होगा, पुली शाफ्ट पर से स्लिप कर जाएगा, ठीक है। पुली का काम होता है पावर ट्रांसमिट करना, एक शाफ्ट से दूसरे शाफ्ट पर पावर ट्रांसमिट करना, जैसे ये दूसरी पुली हो जाएगी मान लीजिए, दूसरा शाफ्ट हो गया,
पावर ट्रांसमिट कर रहा है, ये मान लीजिए एन वन है, ये एन टू है आरपीएम, तो इन दोनों के बीच में ज्वाइंट फिक्स ज्वाइंट होगा. द नेचर ऑफ ज्वाइंट आर फिट इज कैरेक्टराइज बाय द प्रेजेंस ऑफ साइज आर क्लियरेंस आर इंटरफेरेंस. फॉर फिक्स ज्वाइंट देयर आर थ्री बेसिक टाइप्स ऑफ फिट्स. फिट्स तीन तरीके के हैं. पहला तो है क्लियरेंस फिट, दूसरा है इंटरफेरेंस फिट, इंटरफेरेंस प्रेस आर फोर्स फिट, और तीसरा है ट्रांजिशन आर स्लाइडिंग फिट. तो वी कैन अंडरस्टैंड बाय मेकिंग अ फिगर. ये शाफ्ट ही है, ये होल है जिसमें शाफ्ट का पोजीशन दिखाया जाएगा. सबसे पहले है क्लियरेंस फिट, ये आपका क्लियरेंस फिट, क्लियरेंस फिट. दूसरा है ट्रांजिशन फिट, ट्रांजिशन फिट, और ये थर्ड है ये है इंटरफेरेंस फिट. इंटरफेरेंस फिट तो आपने देखिए क्लीयरेंस फिट एंड इन क्लीयरेंस फिट द रनिंग फिट आर रनिंग फिट, क्लीयरेंस फिट आर रनिंग फिट. द शाफ्ट इज ऑलवेज स्मॉलर देन द होल. अ पॉजिटिव अलाउंस एग्जिस्ट बिटवीन द लार्जेस्ट पॉसिबल शाफ्ट एंड द स्मॉलेस्ट पॉसिबल होल. मिनिमम क्लीयरेंस और मैक्सिमम क्लीयरेंस. मिनिमम क्लीयरेंस इज द डिफरेंस बिटवीन द मैक्सिमम साइज ऑफ द शाफ्ट एंड मिनिमम साइज ऑफ द होल. मैक्सिमम क्लीयरेंस इज द डिफरेंस बिटवीन द मिनिमम साइज ऑफ द शाफ्ट एंड मैक्सिमम साइज ऑफ द होल. सो इन क्लीयरेंस फिट आर रनिंग फिट द शाफ्ट इज ऑलवेज स्मॉलर देन द होल. यहाँ की फर्स्ट फिगर में ये दिखाई दे रहा है, शाफ्ट इज ऑलवेज smaller than the hole. Interference fit, press or force fit. Press fit भी कहते हैं, force fit भी कहते हैं. In this type of fit, the shaft is always greater than the hole.
दिस शाफ्ट इज ऑलवेज ग्रेटर देन द इंटरफीरें सॉरी इन दिस फिगर इंटरफीरेंस विद ऑलवेज ग्रेटर देन द होल द टॉलरेंस जोल ऑफ शाफ्ट इज एंटायरली अबव दैट ऑफ द होल मिनिमम इंटरफीरेंस एंड मैक्सिमम इंटरफीरेंस क्या कहेंगे इसमें मिनिमम इंटरफीरेंस इट इज द डिफरेंस बिटवीन द मैक्सिमम साइज ऑफ द होल एंड मिनिमम साइज ऑफ द शाफ्ट एंड मैक्सिमम इंटरफीरेंस इट इज द डिफरेंस बिटवीन द मिनिमम साइज ऑफ द होल एंड द मैक्सिमम साइज ऑफ द शाफ्ट ट्रांजिशन आर स्लाइडिंग फिट ये बिटवीन मिडिल वाला इट अकर्स व्हेन रिजल्टिंग फिट ड्यू टू द वेरिएशन इन साइज ऑफ मेल फीमेल कंपोनेंट्स ड्यू टू देयर टॉलरेंस वेरीज बिटवीन क्लीयरेंस एंड इंटरफीरेंस फिट द टॉलरेंस जोन्स ऑफ शाफ्ट एंड होल ओवरलैप द वेरियस अलाउंसेस फॉर डिफरेंट फिट मे बी ऑब्टेंड इन टू वेज दिस कैन बी होल बेसिस सिस्टम एंड शाफ्ट बेसिस सिस्टम सो दिस फिगर इज द होल बेसिस ओके ये है फिट के एग्जांपल होल बेसिस सिस्टम पे आधारित क्लीयरेंस फिट ट्रांजिशन फिट और इंटरफेरेंस फिट तो आज के लिए इतना टॉपिक कंप्लीट करते हैं हम आपका वी विल डिस्कस इन नेक्स्ट क्लास नेक्स्ट टॉपिक